एक और इन्वेस्टिंग अपॉर्चुनिटी है एस्ट्रा माइक्रोवेव प्रोजेक्ट्स पर और बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही है। बाइंग रेंज है 610, टारगेट 740, 6 से 12 मंथ तक इसको होल्ड किया जा सकता है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखेंगे तो 6% प्रोमोटर के पास है और इंस्टीट्यूशन होल्डिंग है टोटल 18% और बाकी है 76% पब्लिक के पास। और ईयर एंड ईयर इनका जो है रेवेन्यू ग्रोथ दिख रहा है। और अगर इनका जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है उनकी बात अगर करें तो स्ट्रॉन्ग R&D एंड मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ इन डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम। डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम में इनका जो है मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ है और इनका जो ऑर्डर फ्यूचर में जो ऑर्डर ये करने वाले हैं वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। तो इस हिसाब से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी इस स्टॉक की बन रही है यहाँ पे 610 पर। और ये जो एनालिसिस है ये प्रोवाइड किया है ICICI डायरेक्ट ने।